हेलो दोस्तों, आज हम लोग आए हैं इलेक्ट्रिक बाइक की सर्विस कराने के लिए और बाइक स्टैंड पे खड़ी हो गई है, आप देख सकते हैं। और ये भैया सर्विस करना अब स्टार्ट कर दिए हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि इलेक्ट्रिक बाइक जो होता है, स्कूटी होता है, उसमें मेजर अगर सर्विस करने के लिए अगर स्कूटी आती है तो क्या क्या सर्विस में वर्क होता है, तो भैया हम लोग बताएंगे। तो भैया इसमें सर्विस में आप ये बताइए कि सर्विस में इलेक्ट्रिक स्कूटर अगर कोई आता है इलेक्ट्रिक स्कूटर सर्विस के लिए, तो उसमें आप लोग क्या क्या सर्विस मेजर करते हैं? तो बैटरी चेक करना होता है। हाँ, ठीक है, चार्ज ले रहा है कि नहीं ले रहा। हाँ, उसके बाद मोटर है, हाँ, जाम है कि नहीं है। हाँ, ठीक है, तो इसमें जो है आपका हाँ, पहले ये देखना होगा कि कनेक्शन ठीक है कि नहीं है, कितनी प्रॉब्लम होता है, कार अप डाउन करने लगता है, पिकअप करने लगता है। ठीक है, और सबसे मेजर प्रॉब्लम इसका कंट्रोलर जो अंदर अभी दिखाई नहीं देगा, बहुत गंदा है। ठीक है, इसे पूरा चेक करना होता है कि लूज कनेक्शन है कि नहीं। इसमें अगर लूज कनेक्शन होगा तो मतलब कार अप डाउन करेगा, गाड़ी छोड़ देगा पिकअप। ठीक है, सामने होता है वो। ऐसे भी चेक करने के बाद चक्का ग्रीसिंग होता है, दूसरा चक्का है कि नहीं, उसमें ग्रीसिंग देगा सामने में, इसे चेक करना पड़ता है। ठीक है, खोलेंगे उसके बाद देखेंगे, चेक आपको कर लीजिएगा। तो इसमें ब्रेक, बैटरी चार्ज हो रहा है कि नहीं, और कंट्रोलर, और क्या और क्या क्या, और ये लाइट, थ्रोटल, हाँ, काम कर रहे हैं कि नहीं, इसमें जाम हो रहा है। ठीक है, जाम हो पिकअप छोड़ देगा इसमें से। हाँ, हाँ, सेंसर सिस्टम है। ठीक है, अच्छा, रिवर्स भी देखना होता है। ये जो पिन है आपका, ये इमरजेंसी पिन है। अगर मान लीजिए खराब हो गया, हाँ, ठीक है, इसको 3 बार ऐसे प्रेस कर दिएगा, हाँ, ब्रेक छोड़ के वो अपने आप आ जाएगा, अपने आप चलते लगेगा। अच्छा, ठीक है, इमरजेंसी सुनते 3 बार प्रेस करना पड़ेगा। प्रेस करने के बाद ऑटोमेटिक चलने लगेगा। अगर ये खराब होगा तो, हाँ, अगर ठीक है तो दरकार नहीं है। अच्छा, सर्विस सेंटर तक पहुंच सकते हैं, मतलब अगर खराब हो जाता है तो 3 बार प्रेस करके। अच्छा, और ब्रेक चेक करते हैं आप लोग। और दोस्तों, अगर यह इलेक्ट्रिक स्कूटी है तो वैसे आप लोग ने सुना होगा कि इलेक्ट्रिक स्कूटी को धुलना नहीं चाहिए। तो बहुत लोग ऐसे होते हैं जो डरते हैं कि अगर मोटर ख़राब हो जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे सर्विस सेंटर में आए हैं तो यहाँ पे हम देखे कि सर्विस सेंटर में गाड़ी धुला जा रहा था, तो ये मोटर के ऊपर भी पानी पड़ा है, आप लोग देख सकते हैं। ये अभी ये टायर के ऊपर भी पानी है, और इधर भी आप लोग देख सकते हैं कि सब पानी आपको नज़र आ रहा होगा। अभी ये स्कूटी वॉश होकर आई है। तो गाड़ी को सर्विस करने से पहले यहाँ पे धोया जाता है, और लोग डरते हैं कि इलेक्ट्रिक स्कूटी है तो मोटर ख़राब हो जाएगा, तो ऐसा कुछ होता नहीं है वैसे मैंने देखा। लेकिन पूछ लेते हैं, यहाँ सर्विस जो लोग कर रहे हैं वो लोग बता देंगे। तो भैया ये थोड़ा बता दीजिए हम लोगों को कि अगर इलेक्ट्रिक स्कूटी है तो इसमें मोटर लगा होता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मोटर है। तो मोटर इलेक्ट्रिक है तो ये
पानी से खराब नहीं होता है मोटर? पानी से उतना नहीं खराब होता है, ठीक है। ज़्यादा पानी मारने से क्या होता है, पानी ज़्यादा चलने से वो खराब हो सकता है। हाँ फिर भी यहाँ गार्डिंग दिया हुआ है, ऑयल सीट दिया हुआ है, ठीक है। इसका हाँ। यहाँ पानी नहीं घुसगा आपका। हाँ अगर बेयरिंग खराब होगा तो बेयरिंग चेंज करना होता है, खोल के खोल देंगे आपका। ये दोनों सील देखना होगा, हर सर्विसिंग में चेक करना होगा कि ठीक है कि नहीं है। अगर मान लीजिए किसी कारण ही खराब हो गया, ठीक है, किसी कारण खराब हो गया तो देखना, फिर चेंज करना होता है इसको। नहीं चेंज कीजिएगा तो खराब हो जाएगा। तो मतलब इसमें पानी का वाटर प्रूफ का जो वाटर एकदम वाटर प्रूफ है, वाटर प्रूफ है एकदम। ना? हाँ, ये दोनों ऑयल चीज यहाँ से रुक सकता है पानी, ये दोनों ऑयल चीज देखना होगा ठीक है कि नहीं। ऐसे में सामने वाटर पूरा वैसे नॉर्मल अगर कोई आदमी धोता है तो जैसे घर पे बहुत लोग धोते हैं तो नॉर्मल धोने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। नॉर्मल धो के आप रख दीजिए थोड़ी देर, आधा घंटा या 20 मिनट रख दीजिए, सुखाने के बाद चलाइए, ऐसे कोई बात नहीं। और ये हम लोग को अच्छा है हवा मशीन है। हाँ, अगर प्रेशर से धोते प्रेशर से तो पानी जाने का चांस रहता है। उतना प्रेशर से मत कीजिएगा, जो नल का पानी है वहीं से धोजिएगा, प्रेशर मत मारिएगा, ठीक है। जो हम लोग का सोना प्रेशर होता है उससे मत मारिएगा, हम लोग से पानी करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों ने बहुत लोगों को देखा होगा ऐसा कि बहुत लोग डरते भी हैं कि इलेक्ट्रिक स्कूटी को धोना नहीं चाहिए, मोटर ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे अभी जो सर्विस कर रहे हैं उनके बताने के हिसाब से तो आप नॉर्मल पानी से अगर धोते हैं व गाड़ी को वॉश करते हैं तो आपका मोटर ख़राब नहीं होगा। यहाँ पे प्रॉपर सीलिंग के साथ ये मोटर बनाया जाता है। और ये बारिश के मौसम में भी अगर लोग इसे ड्राइव करते हैं तो बारिश के मौसम में भी डरते हैं कि नहीं वॉश पानी में ज़्यादा बारिश में चलाना नहीं चाहिए कि पानी अंदर चला जाएगा मोटर, तो मोटर इससे ख़राब हो सकता है। ऐसा कुछ होता नहीं है। और ये गाड़ी धोते वक्त इस पर ज़्यादा व्हील पे, मोटर व्हील पे प्रेशर पानी का नहीं मारना चाहिए, नहीं तो पानी अंदर जाने का ऐसी बात नहीं है कि नहीं जा सकता, लेकिन अगर ज़्यादा आप प्रेशर मारेंगे तो पानी जा ही सकता है। ये मोटर का आप कनेक्शन देख सकते हैं कैसे कैसे हुआ है। ये मोटर की वायर आया हुआ है, मोटर का वायर ऐसे आया है और यहाँ से ये नीचे से अंदर गया है। और इसमें तो चैन होता नहीं है, चैन को तो टाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। और ये ब्रेक का प्रॉब्लम होता है तो ब्रेक अगर ढीला होगा तो आपको ब्रेक कर देंगे। और इसमें कॉम्बो ब्रेक आता है, कॉम्बो ब्रेक, तो थोड़ा कॉम्बो ब्रेक का जो अगर सर्विस कर रहे हैं तो अगर उन्हें अगर सही से अगर टाइट ब्रेक करना आता होगा तो वो लोग सही से कर देंगे। बट अगर नहीं करना पाते हैं, जैसे यहाँ पे अगर ये इसका तार खराब हो गया था, रियर व्हील का जो ब्रेक का वायर है वो ख़राब हो चुका था, तो ये भैया ने चेंज करवाया था, जिसकी वजह से इन्हें दिक्कत आ रहा था, रियर ब्रेक सही से काम नहीं कर रहा था। तो अभी हम लोग आए हैं, देखते हैं सर्विस हो जाने के बाद सही से काम करता है या नहीं। तो भैया परेशान थे, इनका ब्रेक सही से लग नहीं पा रहा था, तो इन्हें डर था कि कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। सिर्फ आगे वाला ब्रेक सही से लग रहा था। ये आप ये इसका व्हील खोला जाएगा देखने के लिए कि व्हील में ब्रेक शू इसका सही है कि नहीं, वो भैया चेक करेंगे।
ब्रेक आप इसका देख सकते हैं। और इधर भी आप सीलिंग देख सकते हैं, इसमें प्रॉपर सीलिंग किया गया है। अगर ब्रेक के अंदर भी अगर पानी जाता है उसके, तो व्हील मोटर के अंदर नहीं जा पाएगा पानी, ये आप देख सकते हैं। ये आप लोग ऐसे मतलब ये सीरीज कागज है ना, क्या बोलते हैं इसे? हाँ, सीरीज कागज। इससे रगड़ते क्यों है इसे? ब्रेक अच्छा पकड़ता है। अच्छा, ऐसे नॉर्मली मतलब देंगे तो इसका हो जाएगा। घर्षण जो है सही पकड़े ना, मतलब हाँ। ब्रेक अगर लगे तो अंदर। और ये कितने समय पर कितने टाइम तक चलता है ब्रेक शू इसका? इसका टाइम तो अभी नहीं है फिलहाल इतना, ठीक है। तो 5 चेंज करना पड़ता है इसका। तो ज़्यादा यूज़ कीजिएगा तो जल्दी खत्म हो जाएगा। आँख में लगने वाला ब्लू नहीं है, ये ब्लू कलर अच्छा है। ये ब्लू में मैंने भी सेम कलर देकर के दीदी ये कलर